आप सबको देसी चटखारे बाई अमीना में वेलकम करती हूँ। आज मैं बना रही हूँ बहुत ही जल्द बनने वाली मुनफरिद जायके से भरपूर डिश मैक्सिकन चिकन। रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके साथ ही बेल के बटन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। सब्सक्रिप्शन फ्री है। मैंने यहाँ 375 ग्राम्स बोनलेस चिकन ली है। अब चिकन की कटिंग करते हैं। चिकन को हमने लंबे स्ट्रिप्स में काट लेना है। स्ट्रिप्स की लंबाई तकरीबन 2 इंच के करीब हमने रखनी है और इसकी मोटाई 1/4 इंच के करीब रखनी है। इस तरह से पूरे ब्रेस्ट को स्ट्रिप्स में काटकर मैंने तैयार कर लिया है। सुर्ख शिमला मिर्च आधा जिसे फाइन चॉप कर लिया है। स्ट्रिप्स में कटे हुए सुर्ख शिमला मिर्च 7 से 8 अदद स्ट्रिप्स। हरा शिमला मिर्च आधा जिसे फाइन चॉप किया है। हरा धनिया बारीक चॉप किया हुआ 1 टेबल स्पून। लहसुन अदरक बारीक चॉप किया हुआ 1 टीस्पून। हरी मिर्चें बारीक चॉप की हुई पौनी टेबल स्पून। लेमन जूस 1.5 टेबल स्पून। टोमेटो प्यूरी 3.5 टेबल स्पून। ऑयल 2 टेबल स्पून। पेपरिका पाउडर पौनी टी स्पून। कुटी लाल मिर्चें पौनी टी स्पून। सफ़ेद ज़ीरा पाउडर आधी टी स्पून। नमक हस्बे जायका। ऑरिगेनो 1 पिंच। पैन में 2 टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। ऑयल जैसे ही गर्म हुआ उसमें लहसुन और अदरक बारीक कटा हुआ वो डालकर इसे इस ऑयल में थोड़ी सी देर के लिए फ्राई करना है ताकि लहसुन अदरक की जो कच्चेपन की स्मेल है वो दूर हो जाए। ख्याल रहे कि लहसुन अदरक का कलर तब्दील ना हो। अब उसमें चिकन शामिल करके इसे लहसुन अदरक और ऑयल में कुछ देर के लिए फ्राई करेंगे ताकि चिकन की जो स्मेल है वो भी दूर हो जाए। इस दौरान चिकन तकरीबन आधे से ज़्यादा कुक हो जाएगी। चिकन का कलर तब्दील हो गया है। अब इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्चें शामिल करके इसे मिक्स करेंगे। साथ ही बारीक चॉप किया हुआ सुर्ख शिमला मिर्च और हरा शिमला मिर्च वो भी डालकर इसे चिकन में मिक्स करके 3 से 4 मिनट तक पकाएंगे ताकि शिमला मिर्च बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। अब पेपरिका पाउडर कुटी हुई लाल मिर्चें शामिल करेंगे और इसे चिकन में मिक्स करेंगे। साथ ही टोमेटो प्यूरी भी शामिल कर देंगे। ये डिश मिनटों में बनने वाली है। बहुत ही जल्द बन जाती है लेकिन इसका जायका बहुत ही मुनफरिद है। आप इस डिश को ज़रूर ट्राई करें। कटिंग से लेकर कुक होने तक बामुश्किल इसमें 25 से 30 मिनट लगते हैं। टोमेटो प्यूरी को 2 से 3 मिनट तक चिकन के साथ पकाने के बाद इसमें नमक और सफ़ेद ज़ीरा पाउडर डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। 1 से 1.5 मिनट तक सफ़ेद ज़ीरे को चिकन के साथ पकाएंगे। अब इसमें बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया शामिल करके इसे मिक्स करेंगे। साथ ही लेमन जूस अब शामिल करेंगे। ऑरिगेनो और स्ट्रिप में कटी हुई सुर्ख शिमला मिर्च डाल देंगे। साथ ही 2.5 टेबल स्पून के करीब पानी डालकर इन सबको मिक्स कर लेंगे। 2 से 2.5 मिनट तक इसे पकाने के बाद फ्लेम को ऑफ कर देंगे। मज़ेदार मैक्सिकन चिकन तैयार है जिसे मैंने बॉइल्ड राइस, सैलेड, हालोपिनो सॉस और टोमेटो सॉस के साथ सर्व किया है। आप मेरी इस डिश को ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक दें कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।